ऐसी 6 चीजें जो बिना माँ बाप के पैदा हुई। तो चलिए बताते हैं। नंबर 1 पर हम सब के वालिद हजरत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने बिना माँ बाप के मिट्टी से पैदा फरमाया। नंबर 2 पर हम सब की वालिदा हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने हजरत आदम की बाईं पसली से वजूद बख्शा। नंबर 3 पर वो कव्वा जिसने काबिल की रहनुमाई करते हुए हाबील को दफन करने का तरीका सिखलाया। नंबर 4 पर जन्नत से आया हुआ वो दुम्बा जिसको हजरत इब्राहिम ने हजरत इस्माइल की जगह ज़िबा किया। नंबर 5 पर हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की वो ऊँटनी जो एक पहाड़ फटने के बाद उसके अंदर से निकली थी। और नंबर 6 पर वो मिट्टी का परिंदा जिसको हजरत ईसा ने अपने हाथों से बनाकर जिंदा किया था।